बस अब इतना तकलीफ लेना बंद, क्योंकि मैं आपको इंट्रोड्यूस करूंगी अमृत तुलसी कफ सिरप। ये 25 जड़ी बूटियों से बना है और इसका की इंग्रेडिएंट्स है 3 प्रकार के तुलसी, दालचीनी, सौंठ और पुदीना। ड्राई कफ, स्मोकर्स कफ, सर्दी जुकाम, लो इम्यूनिटी या सीजनल फ्लू या फिर ब्रीदिंग इश्यूज हो, ये सब कुछ करता है। ये अल्कोहल फ्री है, तो बच्चे से लेकर बड़े लोग सब एज के लिए बना है। बच्चों को 5 ml और बड़े लोग को 10 ml 3 से 4 बार दिन में लेना है। बस सिर्फ इतना, और ताता बाबा कर दो सर्दी जुकाम को। भरोसा नहीं है तो मेरे माँ से सुन लो। मलाई चाहिँ पुरा खोकी लागिरहेको थियो कि, तर मलाई छोरीले दबाई ल्याइदिएछ ठिक्कै खोकी लागेको बेलामा। अन्त मैले खाना खाइवरी सुत्ने बेलामा एकैताल खाएको थियो। मलाई चट्टै जाती भयो यो दबाईले, कस्तो राम्रो रहेछ, आयुर्वेदिक रहेछ दबाई चाहिँ। तर एकै हेपमा चट्टै भयो, फेरि दोबारा खानु परेन। मैले खाएको दबाई चाहिँ यही हो। तर तपाईहरुलाई नि कसैलाई खोकी लागेको छ भने यो दबाई लिएर किनेर खानुस्, तपाईहरुलाई चट्टै जाती हुन्छ यो दबाईले चाहिँ, खोकी चाहिँ। अब हुआ ना भरोसा। ये सिर्फ ऑनलाइन ही नहीं, ये आपके नजदीकी मेडिकल स्टोर पे भी अवेलेबल है। तो अगर आपको सर्दी जुकाम है तो जल्दी से जाके आज ही ट्राई करें और रिजल्ट्स खुद देखें।